हेलो दोस्तों, आज अपन बात करेंगे एलेक्स सिरप के बारे में जो शुगर फ्री आती है। इसके अंदर डेक्सोमेथार्फन, हाइड्रोब्रोमाइड, इनहेलफेरिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोराफेनोमिन मिलेनेट होता है। ये ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल द्वारा बनाई जाती है। इसको ये 100 ml की पैकिंग में आती है। इसकी मार्केट प्राइस की बात करें तो 154 इसका मार्केट प्राइस रहता है। अगर आपको सूखी खांसी और गले में खराश हो रही है, कफ जम रहा है, तो उसके लिए बहुत ही बेस्ट सिरप है। इसको सुबह शाम खाने के बाद लिया जाता है, बाकी डॉक्टर के परामर्श अनुसार लिया जाता है। बहुत ही बेहतरीन सिरप है खांसी जुकाम के लिए। आप मार्केट में इसको ट्राई कर सकते हैं। मार्केट से किसी भी मेडिकल स्टोर से आप इसको ले सकते हैं।